हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं साउंड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों अगर आप लोग भी अपने वीडियो में कुछ इस तरीके से और भी ऐसे बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं जो कि अगर आप लोग अपने वीडियो में यूज करते हो तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब कि आपका वीडियो अट्रैक्टिव बनता है, प्रोफेशनल बनता है और आपका वीडियो भी देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। तो दोस्तों ऐसे ही यदि आप लोग भी अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट मतलब लगाना चाहते हो तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को 15 से भी ज़्यादा ऐसे साउंड इफेक्ट मतलब कि अपने वीडियो में दिखाने वाला हूं, जो कि अगर आप लोग अपने वीडियो में इस साउंड इफेक्ट का यूज करते हो तो दोस्तों आपका वीडियो और भी प्रोफेशनल देखने को लगता है और एक अलग ही लेवल का उसमें जो है वीडियो मतलब कि बनता है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो में से जो यदि आप लोग इस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करते हो तो दोस्तों आप लोगों को कॉपीराइट की कोई संभावना नहीं है। यहाँ पर जो आप लोगों को कॉपीराइट नहीं आएगा और ये जो है फ्री कॉपीराइट यहाँ पर साउंड इफेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ से जो है इस वीडियो से आप लोग इस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए अभी यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन सा साउंड इफेक्ट है। Game over. A few moments later. तो दोस्तों आप लोग इन सभी साउंड इफेक्ट का यूज कीजिए और आप अपने वीडियो को जो है प्रोफेशनल बनाइए। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो थैंक यू दोस्तों, नेक्स्ट टू मीट यू। अगले किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।